इस गेम को खेलने के बाद आप लोग क्रेजी हो जाओगे। ये एक बैलेंसिंग गेम है। इस गेम का नाम है बैलेंसिंग शिप। इस गेम में आपको 14 पेंगुइन्स मिलती है, यानी कि जो 2 लोग खेलेंगे उन सबको 7-7 पेंगुइन्स मिलेंगी। उन सबको सिर्फ इतना करना है कि उस पेंगुइन को उठा के उस शिप पे बैलेंस कराना है। जितना देखने में आसान लग रहा है उतना आसान नहीं है, लेकिन खेलने में आपको बहुत ज्यादा मजा आएगा। ये आपको सिर्फ ऑफलाइन मिलेगी। कैसी लगी आपको ये बैलेंसिंग गेम? मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना।